तो आज सुबह हम लोग उठते हैं और निकल जाते हैं पेड़ में पानी डालने के लिए। पानी डालना शुरू करते हैं। पानी की रफ्तार कुछ कम थी क्योंकि दूर से पानी लाया जा रहा था, और तभी हम लोग देखते हैं कि चींटियाँ निकलने लगी। पानी डालने से चींटियाँ निकल रही थी। शायद उनके घरों में पानी चला गया था और वे अंडे ले लेके बाहर आ रही थी। शायद मिट्टी के नीचे उन लोगों का घर था, यहाँ पे वे अंडे देकर बैठी हुई थी और ये पानी डालने से वो बाहर निकल आई।